एक बांसुरी का रंग बजाइए। आराम आराम। यू आर मोस्ट वेलकम टुडे इकोनॉमिक्स। आज हम आपके लिए इकोनॉमिक्स में टॉपिक है मैथ्स। व्हाट इज इकोनॉमिक्स? व्हाट इज इकोनॉमिक्स? स्ट्रॉन्ग विंड। व्हाट इज इकोनॉमिक्स? सबसे पहले मैं आपको बताएं स्ट्रॉन्ग विंड क्या है। तेज तूफानी आंधी। जब तेज आंधी तूफानें चलती हैं तो पहले तो फायदे इसके हैं कि मौसम ठंडा हो जाता है। गर्मी में आदमी को आसान अच्छी लगता है मौसम। इससे हवा चलने से भी बादल भी बारिश होती है जो खेती के लिए भी आसान होती है। और थोड़ी मौसम ठंडा हो जाता है। ओवरऑल पानी भी बरस जाता है तो खेती के लिए बहुत अच्छा है। लेकिन कहीं कहीं नुकसान भी हो जाता है। तेज आंधी तूफान देंगे खम्भे तार नोचे रहते हैं। कहीं कहीं साइड से जानवर की भी मृत्यु हो जाती है। कहीं कहीं मिट्टी की ऊपरी लेयर भी नस जाती है। और कहीं कहीं उसका ज़्यादा बारिश भी हो जाए तो नुकसान है। तो ओवरऑल लेकिन नेगेटिव भी बातें हैं पॉजिटिव बात है। बट नेगेटिव बात की बात है तो शहर बन गई फिर मौसम ठंडा हो गया। तो कम से इसी मायने मौसम ठंडा हो गया। अगर बारिश भी हो गया तो आम जनजान नागरिकों को सर्दी से मौसम में गर्मी में राहत हो जाता है। बारिश भी हो गया जो किसानों के लिए भी अच्छा है। ओवरऑल अगर पॉजिटिव बात करें नेगेटिव बात को साइड में रखिए तो ओवरऑल स्ट्रॉन्ग वेट का इकोनॉमिक इफेक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट बोला जाता है। अब यहीं पे इकोनॉमिक्स कनेक्ट करेंगे। स्ट्रॉन्ग वेट जितने होंगे तो नेगेटिव पॉइंट को साइड में रखिए। अगर पॉजिटिव बात को देखेंगे नहीं अच्छी होगी तो पॉजिटिव फैक्टर जितने इंक्रीज हो गए फिर लोग तन मन धन से खुश हो जाएंगे। जब तन मन धन से खुश हो जाते हैं तो फिर मन और शरीर अपना फिट हो जाता है। खुश हो जाता है। जब मन और शरीर जितना फिट होगा फिर काम भी उसी हिसाब से होगा। काम जितना अच्छा होगा तो फिर वही इकोनॉमिक्स आदमी का काम का मार्केट डिमांड बढ़ेगा। जब आदमी का मार्केट डिमांड बढ़ेगा फिर भी इकोनॉमिक सप्लाई बढ़ेगा। सप्लाई बढ़ेगा प्रोडक्शन बढ़ेगा। प्रोडक्शन बढ़ेगा तो एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा। एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा तो इनकम बढ़ेगा। इनकम बढ़ेगा तो कंजप्शन नीचे बढ़ेगा। कंजप्शन भी बढ़ेगा तो सेम नीचे बढ़ेगा। सेम इस बढ़ेगा यानी कंजप्शन में एक्जैक्टली पेमेंट चली रहेगी। प्रोडक्शन एम्प्लॉयमेंट कंजप्शन एक्सपेंशन सेविंग प्रोडक्शन एम्प्लॉयमेंट कंजप्शन एक्सपेंशन। ओके मैच। तो हम कह सकते हैं स्ट्रॉन्ग विंड का इकोनॉमिक इफेक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट अदा होता है। ओके मैच। ओके मैच। आज हमने चर्चा किया व्हाट इज इकोनॉमिक्स। अगर आपको कुछ समझ हो गया तो एक कमेंट बॉक्स में जरूर करें। मैं उसका जब और गणित का विषय मेरे लेक्चर वीडियो आप पढ़ने सीखना कर पढ़ने जी चुटकी करें सीखिए क्या बात है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब तो प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल एंड लाइक शेयर माय वीडियो टू योर फ्रेंड क्योंकि ऐसा करने में आपके तो एक रुपये भी नहीं चाहिए बल्कि इससे भी 5 रुपये जरूर। और मेरा बेटा आपके लिए आपसे साबित करेंगे बहुत ही फायदे में साबित डायरेक्टली तो इनडायरेक्टली नक्षत्र में क्योंकि विद दैट